الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت أفعاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال حسين بن علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام اللهم صل على أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نسبه يوم غدير خم فنادى بولايته وقال فليبلغ الشاهد الغائب صلوات على محمد وآل محمد اس سے بہتر انداز سے صلوات کی زحمت فرمائیں اذان گرامی ہم نے جس موضوع کو شروع کیا سلسلے کی تیسری مجلس ہے جناب سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کا منیٰ میں جو خطبہ آپ نے القا کیا ہے جو جناب سید الشہداء نے فرمایا وہ خطبہ بہت اہم ہے میں نے آپ کے سامنے پورا پس منظر کل پیش کیا کہ حالات کیسے ہو جاتے ہیں اور میں نے تین شعبوں کو پیش کیا تھا سب شعبوں کو نہیں پیش کیا تھا کہ حکومتیں بعض اوقات ماحول سازی کرتی ہیں اور کئی مرتبہ جو سرمایہ دار ہوتے ہیں وہ سرمایہ داری کرتے ہیں آپ کی پاکستان میں تیسرا جسے کہا جاتا ہے میڈیا میں نے اسے کہا تھا کہ پروپیگنڈا جو مرضی آپ کہہ لیجئے آج کی اصطلاح میں اسے میڈیا کہا جاتا ہے تو یہ تین طبقات ہیں اور یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ ایک باقاعدہ پورا کا پورا ایک نظریہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ لوگ یہ نظریہ بنا لیں اور اس نظریہ سازی جو سازی فارسی میں کہا جاتا ہے اور بہت سی انگریزی اردو کی اصطلاحات ہیں کہ بھئی جب ہم سوشل میڈیا یا کسی بھی اس کو وسیلے کو استعمال کریں تو اس حساب سے ہم باقاعدہ ایک ورژن اپنا پیش کریں کہ لوگ ہمارے کہے ہوئے کو مانیں اور دوسروں کے کہے ہوئے کو نہ مانیں پوری دنیا میں جنگیں ہو رہی ہیں ہر آدمی اپنے اپنے حساب سے اپنی جنگ کا ورژن پیش کر رہا ہے مجمع کی توجہ رہے گی میرے ساتھ یہ میں نے موضوع شروع کیا آپ نے میرا بے انتہا بھرپور انداز سے ساتھ دیا سن لیجئے گا اس موضوع کو جاری رکھوں گا آئندہ دو مجالس میں بھی تو عزیزان گرامی اب دیکھیں شیطان ایک اپنا ورژن چلا رہا ہے ایک اپنا نظریہ چلا رہا ہے اور رحمان اپنے نظریے کو رائج کرنے کی کوشش کر رہا ہے اللہ جانتا ہے کہ لوگوں کے اندر تمایلات ہیں کیونکہ اس نے انسانوں کو خلق کیا تو وہ کیا کیا کرتا رہا بار بار جب لوگ توحید سے ہٹتے رہے شرک کی طرف جاتے رہے تو وہ ایک کے بعد ایک انبیاء بھیجتا رہا اور سارے انبیاء آتے رہے اور کلمہ اس حساب سے چلتا رہا سارے کے سارے انبیاء ایک ہی بات دہراتے رہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بت پرستی پھر شروع ہو جاتی پھر اللہ کسی نبی کو بھیج دیتا کہو لا الہ الا اللہ میرے جو بھائی پہنچ رہے ہیں تو جانے گرامی اللہ توحید کو منواتا رہا انبیاء کے ذریعے توجہ
अल्लाह खुद नजर नहीं आता। शिया अकीदा ये है, अल्लाह कभी नजर नहीं आएगा, कयामत के दिन भी नजर नहीं आएगा। जिन्हें कयामत में नजर आएगा दुनिया में भी नजर आना चाहिए। क्यों नजर नहीं आएगा? क्योंकि जो चीज नजर आती है वो जहत में होती है। जहत डायरेक्शन, तवज्जो, जो डायरेक्शन में हो वो महदूद होती है। उसी डायरेक्शन में जो महदूद हो वो अल्लाह नहीं होता। अज़ीज़ाने गिरामी, अब अल्लाह को समझना है तो मोहम्मद वाले मोहम्मद से समझें, और आपको तौहीद समझाने बैठेंगे ना जाने क्या समझा के बैठ जाएंगे। कभी हाथ बनाएंगे, तवज्जो, कभी पांव बना देंगे, आंख बना देंगे, मजमा तो परेशान हो गया। तवज्जो, किताब तौहीद शेख सदूक की, इसका अंग्रेजी तर्जुमा सबसे पहले मुझे हकीर ने किया, 2008 में छपा था, दोबारा बार बार छप चुका, सुन लीजिए। इमाम सादिक से पूछा, मौला अल्लाह कुरान में कह रहा है, ऐनुल्लाह वजहुल्लाह, अल्लाह की आंख, वजहुल्लाह अल्लाह का चेहरा, यदुल्लाह अल्लाह का हाथ। तवज्जो, परेशान ना होइए। छठे इमाम से पूछा, जगह जगह कुरान में आया, अल्लाह का हाथ, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह की आंख, उज़ुनुल्लाह अल्लाह का कान। तो लोग कहते हैं अल्लाह की आंख है क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा है, लोग कहते हैं अल्लाह का चेहरा है, अल्लाह का हाथ है, यदुल्लाह फौका अयदीहिम। मैं नाम नहीं बता सकता, हालात ऐसे हैं, यहां तक के बाद मुसलमान उलमा ने कह दिया रोज़े कयामत जब सब हाथ उठाएंगे सबसे ऊंचा अल्लाह का हाथ होगा। छठे इमाम से पूछा, मौला ये सारे कुरान में लफ्ज आए अल्लाह का हाथ चेहरा का, खबरदार ऐसी बातों को ना मानना। हमसे पूछो, अल्लाह ने कुछ मखलूकात ऐसी बनाई हैं जब वो देखें तो अल्लाह कहता है इनका देखना मेरा देखना है, ऐनुल्लाह है, तो मानो ना। अगर वो पसंद करें तो रजी अल्लाह है, ना पसंद करें तो लानतुल्लाह। मैं ममनून हूं कि रात के 1:30 बजे आप इस मोहब्बत से सुन रहे हैं मेरे टूटे फूटे अल्फाज को। तो छठे इमाम ने फरमाया कि वही वजहुल्लाह है, अल्लाह ने खास कुछ मखलूकात खल्के का, मौला वो कौन है? का वो हम मोहम्मद व आले मोहम्मद हैं। ये 14 वजहुल्लाह है, और अगर इनमें भी किसी को खास तौर से वजहुल्लाह कहा गया हो और वो पैगंबर ने कहा मेरे भाई को देखना इबादत है, भाई इसी मोहब्बत है। सब जवाब देंगे ऊंची आवाज से, भाई आपकी मोहब्बतों का ममनून हूं। तो जाने के रामी, खबरदार तौहीद भी किसी और से ना समझिएगा, तौहीद समझाने बैठेगा कुछ और समझा देगा। तौहीद वो समझाएंगे जिन्हें अल्लाह ने कहा ये हुज्जतुल्लाह है। अच्छा जाने के रामी, एक जुमला पेश कर रहा हूं, किसी ने कहा था जनाब मौला कायनात से मुतालिक कि बहुत बड़े एक ईसाई, अब हमारे यहाँ वहाँ पे भी जो लोग चेहरे देख रहा हूँ अलमोहसिन में थे, वहाँ पे पाकिस्तान के जो हैं वो आर्च बिशप आए हुए थे, सबसे बड़ा जो पादरी हैं उनके वो आए। तो मैं एक जुमला पेश कर रहा हूँ, बहुत बड़े मुफक्किर गुजरे हैं जॉर्ज जॉर्डक के नाम से, जॉर्ज जॉर्डक, उन्होंने अपनी किताब में एक जुमला लिखा है, कहा या अली अगर आपको ईसा से अफजल मानूँ तो दीन इजाज़त तो नहीं देता क्योंकि मैं ईसाई हूँ। तवज्जो, वो कहता है जॉर्ज जॉर्डक कहता है या अली आपको ईसा से अफजल मानूं तो मेरा दीन इजाजत नहीं देता, ईसा को आपसे अफजल मानूं तो अकल इजाजत नहीं। हैदरी, तवज्जो फरमा रहे हैं जाने गिरा, दीन को समझना है तो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से ये समझाएंगे। जाने गिरामी, दीन की बारीकियां हैं, तौहीद की बारीकियां हैं। अल्लाह ने गिरामी, वो आदमी कैसे तौहीद समझाएगा जिसने कई बरस बुत परस्ती की हो? मैं किसी की तरफ इशारा नहीं कर, मैं तो अपनी मजलिस पढ़ रहा हूँ। अल्लाह ने गिरामी, इंसान के लिए बहुत ज्यादा है, जैसे खुद तौहीद बहुत देर में समझ में आया। अल्लाह ने गिरामी, यहाँ तक कि बहुत से अफराद कहते हैं अगर पैगंबर इस्लाम को ना देखा हो तो मैं खुदा को ना मानता। तवज्जो, जुमला कहने वाला हूं सारे मजमे की तवज्जो रहे, कहा ये मोहम्मद ने खुदा मनवा लिया, नहीं तो हम खुदा को ना मानते, पैगंबर ने, क्योंकि वो खुदा को देख नहीं पा रहे थे, खुदा नजर आता नहीं है। उन्होंने कहा हमने मोहम्मद को देखा, यकीन हो गया जिसका रसूल ऐसा खुदा कैसा होगा। उन्होंने कहा हमने अल्लाह को इसलिए माना क्योंकि हमने, जो मेरे भाई मेरे बच्चे पहुंच रहे हैं रात के 1:30 बजे, ऐसा नहीं गिरामी, उन्होंने कहा हमने अल्लाह को माना रसूल की वजह से। अब लोगों ने आके कहा या अली बाप बताइए,
आपने अल्लाह को कैसे माना है, खुद से या रसूल खुदा के जरिए? पता नहीं लोग हैं या नहीं। अज़ीज़ाने गिरामी, अब जवाब क्या होना चाहिए? लोग सवाल कर रहे हैं, आपने या अली अल्लाह को खुद से पहचाना या पैगंबर के जरिए? अब जवाब होना चाहिए या मैंने खुद से पहचाना या मैंने पैगंबर के जरिए, वो दो ही जवाब बनते हैं। सुनिए मौला कायनात, इसीलिए अली का कलाम नहजुल बलागा है। आने वालों ने सबने मिलकर सवाल किया, या अली अपना बता, हम सब ने तो अल्लाह को मोहम्मद की वजह से माना, रसूल खुदा की तवज्जो, हम सब ने अल्लाह को माना रसूल खुदा की वजह से, आप बताइए आपने खुद से माना था या पैगंबर की वजह से? तो मौला कायनात ने तारीखी जुमला फरमाया, आपने कहा मैंने पैगंबर को अल्लाह से पहचाना। यहाँ वालों का नारा वहां नहीं पहुंच रहा, वहां वालों का नारा यहाँ नहीं पहुंच रहा, मैं एक नारा लगा दूंगा, समझ इनका जवाब दे दे साहब, तवज्जो फरमा रहे हैं। से जाने गिरा, देखिए तौहीद को समझना है तो मौला कायनात से, आपने फरमाया मैंने रसूल खुदा को भी अल्लाह के जरिए पहचाना, तवज्जो, वो और होंगे जो शिर्क ही में पड़े रहते, अगर पैगंबर शिर्क से ना निकालते, अली अली है। हैदरी, तवज्जो फरमा रहे हैं ऐसे जाने के ना। मैं जानता हूँ बहुत से लोग जो पहले आके बैठे, मेरे बच्चे मेरे बुजुर्ग, वो कई घंटों से बैठे हैं, मुझे मालूम है बहुत से चेहरे साथ साथ चल रहे हैं, जब 6-7 घंटे मुझे सड़क पे और मजालिस में हो गए तो आप लोग भी, लेकिन मैं मौजू को मुकम्मल करना चाहता हूँ। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम तारुफ करवा रहे हैं, ए लोगों क्या याद नहीं, अच्छा आलमूना क्या नहीं जानते, क्या आप लोगों के पास इल्म नहीं, कहाँ पे कह रहे हैं, हाजियों से मिना में। अज़ीज़ाने गिरामी, हाजी कहलाना और है, हाजी बनना और है। नहीं पहुंचा सका इस जुमले को, नहीं पहुंचा सका, आए जरा और खोल देता हूँ। अज़ीज़ाने गिरामी, सारे के सारे हाजी सहाबा ताबईन तवाफ कर रहे थे खाना काबा का, इतने में एक आदमी आया और आने के बाद कहने लगा, उन्हीं तवाफ करने वालों में मौला हसन अलैहि सलाम भी थे, आने के बाद उसने कहा, कोई है जो मुझ भूखे को खाना खिलाए, कोई है जो मुझ बेलिबास को लिबास दिला दे, कोई है जो मुझ नंगे पैर चलने वाले को नालैन दिला दे। मौला हसन ने नहीं देखा कोई जा रहा है या नहीं, आपने तवाफ को रोका, का चल मेरे साथ, खाना भी खिलाऊंगा, लिबास भी दिलाऊंगा, नालैन भी। सारे हाजियों में चीमी गोइयां शुरू हो गई, मेरे भाई पहुंच गए, आपस में कलाम तवाफ कर रहे हैं, लेकिन आपस में गुफ्तगू हो रही है, क्योंकि तवाफ में नमाज में तो पढ़ना वाजिब है ना, तवाफ में आप कलाम कर सकते हैं, अब कर तवाफ रहे हैं अल्लाह के घर का, आपस में बातें, अरे ये नवासा रसूल होके अल्लाह के घर का तवाफ छोड़ के चले गए, इतनी बड़ी इबादत, इतना महंगा हज, तवज्जो, और नवासा रसूल होके हज को छोड़ के, हज का तवाफ जो सबसे अहम रुकन है छोड़ के चले गए उस भूखे नंगे के साथ, जिसका पता ही नहीं कि कौन है, ना उसके ईमान का पता, ना उसके पास लिबास, तवज्जो, उसका कुछ नहीं पता, उस भूखे नंगे के साथ हसन मुस्तफा चले गए खाना खिलाने। इतने में मौला वापस आए, सारे हाजियों ने तवाफ छोड़ा और एतराज किया, फरजंदे रसूल आप तवाफ छोड़ के उस भूखे को खाना खिलाने चले गए, आपने तवाफ छोड़ दिया, भूखे की क्या औकात, क्या तुमने सुना नहीं था मेरे जद रसूल खुदा ने फरमाया था जो भूखे को खाना खिलाए उसे 3 हज का सवाब मिलता, जो बेलिबास को लिबास पहनाए उसे 3 हज का सवाब मिलता, जो नंगे पांव चलने वाले को नालैन दिलाए उसे 3 हज का सवाब मिलता। मौला ने फरमाया हज के 13 रुकन है, एक तवाफ है, मैंने एक तवाफ तोड़ा, 9 हज लाया। तवज्जो फरमा रहे हैं इसे जाने के लिए, उम्मत से ना समझे दीन, पता नहीं दीन के नाम पे क्या समझा दे, आप लोग तो परेशान हो रहे हैं, ज्यादा रात तो नहीं हो गई है। खुदारा उम्मत के बाद लोगों से दीन ना समझिएगा,
दीन समझाने बैठेंगे, कत्ल को भी दीन बता देंगे। इमाम सादिक की जुमला सुन लीजिए, हदीस को सुन लीजिए। जानता हूं लोग बहुत तवज्जो से सुन रहे हैं, जानता हूं, मुझे पूरा एहसास है। छठे इमाम फरमाते हैं, परवरदिगारा उन लोगों पे लानत फरमा कि जाहदतिल हुसैन, जो हुसैन से लड़ने आए, जंग करने आए और कह रहे थे ये जिहाद है। जुमला मैं कह गया हूं। कौन फरमा रहे हैं? सादिक आले मोहम्मद फरमा रहे हैं, परवरदिगार उन लोगों पे, तवज्जो, उन लोगों पे लानत फरमा जो लड़ हुसैन से रहे थे, कह रहे थे जिहाद है। पता चला अगर फिक्र कज हो जाए, इंसान का ईमान टेढ़ा हो जाए, तो वो अली से, हसन हुसैन से लड़ने को जिहाद समझते हैं, चाहे वो मर्द हो चाहे। ग्रामीण में जानता हूं बहुत से लोग बहुत देर से हैं, बहुत खड़े हैं, लेकिन मैं मौजू को मुकम्मल करना चाहता हूं। सैयदुश्शहदा अलैहिस्सलाम हाजियों के मजमे में हज पे आए हो, ऐसा ना हो तवाफ करो, सब कुछ अंजाम दो, हज कबूल भी ना हो और टाइटल भी लग जाए हाजी साहब, और हर चीज से महरूम रहो। हदीस है, दोबारा पेश कर रहा हूं, मैं जानता हूं शिया सुन्नी मुश्तरक मजमा। मेरे भाई जिस तरह से यहाँ पे सिक्योरिटी फराहम कर रहे हैं, मेरे तमाम के तमाम सिक्योरिटी के इदारे जो मौजूद हैं, मेरे भाई, आपको किसी माँ की दुआ है कि आप आज़ादारी हुसैन की हिफाजत कर रहे हैं? मैं जो जुमले पेश कर रहा हूँ, मेरे सारे जुमलों पे गौर कीजिएगा। देखिए, बहुत से लोगों को टाइटल बहुत बड़े बड़े मिल जाते हैं, नमाजी साहब, रोज़ेदार साहब, हाजी साहब, ज़कात देने वाले साहब, सारे टाइटल, मुजाहिद साहब, और ऐसे ऐसे जिहाद करने वाले के खुद जिहाद तौबा करे, परवरदिगारा मेरे नाम पे क्या क्या हो रहा। सख्त तरीन अल्फाज हैं इमाम हुसैन के। सारे हाजी हज में जमा थे, हम हज कर लें, मौला हुसैन आवाजें दे दे के कह रहे हैं चलो करबला, चलो मेरे साथ, कोई नहीं आ रहा, सिर्फ 72 चले। हजारों का मजमा था, हाजी करबला में थे, हाजी मक्के में थे, हज बचाने वाला करबला जा रहा था। जुमलों पे गौर कीजिएगा। अच्छा अलमून, क्या आप लोग इल्म रखते हैं? कौन फरमा रहे हैं? सैयदुश्शहदा। मेरे भाई, मेरे बच्चे, इन जुमलों को बांध लें। मौला हुसैन का ये खुतबा जितना दोहराएं, जितना सुने इसे। अच्छा अलमून अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसबहु यौम गदीर खुम। क्या आप लोग जानते नहीं हैं कि मेरे बाबा अली मुर्तजा को मेरे जद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर खुम वाले दिन नस्ब किया था? वनादा फनादा, और फिर निदा दी सबको बिल विलाया कि मैं ये सिर्फ नस्ब नहीं कर रहा, विलायत का ऐलान कर रहा हूं। यानी विलायत का ऐलान क्या? यानी मौला हुसैन कह रहे हैं मेरे जद रसूल खुदा सहाबा के मजमे से कह रहे थे, ओ मेरे सहाबा में अली की विलायत, यानी अलीयुन वलीयुल्लाह का ऐलान कर रहा हूं। ये सिर्फ मन कुंतों का ऐलान नहीं, अलीयुन वलीयुल्लाह का ऐलान। तालमून, याद है आप लोगों को? और फिर साथ एक जुमला कहा, आज हमारे, मुझे अफसोस हुआ इस साल सुनने में आया कि पाकिस्तान में बहुत से लोगों ने एतराज किया कि गदीर ना मनाओ। ऐसा हुआ या नहीं हुआ? क़िबला मेरे बहुत मोहतरम मौजूद हैं इस वक्त, वो कह रहे हैं कि ऐसा हुआ और हो रहा है। मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, मेरे बच्चे, इन जुमलों पे गौर फरमाएंगे। अज़ीज़ाने गिरामी, गदीर हमारी जिद नहीं है। मजमे की तवज्जो हो, जो लोग पहुंच गए उन्हें सलाम है, मैंने मुकम्मल भी नहीं किया। गदीर हमारी जिद नहीं है। वो लोग जो कहते हैं गदीर ना मनाओ, तवज्जो, हमारी मजबूरी का नाम गदीर है, क्योंकि मौला हुसैन के इस खुतबे में है। मेरे और ये सब सहाबा ने भी कहा कि पैगंबर ने जब मौला अली का ऐलान कर दिया तो साथ ही फरमाया फल युबल्लिगल शाहिद अल गायब, जो जो यहां है वो उन तक पहुंचा दे जो यहां नहीं है। वल युबल्लिगल वालिदिल वलद, अगर कोई बाप बैठा है तो बच्चों को बता देना, नस्लों को बता देना। गदीर मजबूरी है, पैगंबर का हुक्म है,
खबरदार पैगाम गदीर अपने तक ना रखना, बच्चों को बताना। तवज्जो फरमा रहे, तवज्जो फरमा रहे जाने के। जब क़िबला और काबा ने मुझे दावत दे दी, यकीन मानिए मजलिस हो गई। अज़ान के नामी हमारी मजबूरी है और इस्लाम की ज़रूरत का नाम गदीर है। मौला हुसैन किससे सवाल कर रहे हैं? हाजियों से। ए हाजियों, ऐसा ना हो हज करने आओ गदीर को भुला के। जुमला पेश कर रहा हूँ इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का, तमाम के तमाम मजमे से मेरी दरख्वास्त है, मेरे जुमलों पर गौर कर लीजिएगा। मेरे बुजुर्ग, मेरे भाई, मेरे बच्चे, मेरी बहनें, मुझे बताया गया कसीर तादाद में बैठने की जगह कहीं नहीं है। सबकी मेरी दरख्वास्त है, इस मेरे जुमले पे गौर कर लीजिएगा। सरवर कायनात क्या फरमा रहे हैं, गदीर क्या है? छठे इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तमाम इबादतों की रूह का नाम विलायत अली है। नहीं पहुंचा सका। इबादतों की रूह का नाम विलायत है। इबादतों की रूह का नाम विलायत है। जिस्म से रूह निकल जाए, जिस्म मुर्दा हो जाता। इबादतों से विलायत निकल जाए, इबादत मुर्दा। अब मेरा जुमला पहुंच गया। अब मेरी बात पहुंच गई जाने के नाम है, जाने के नाम ही अली अली मेरे बुजुर्ग ने नारा लगाया, इनकी सलामती के लिए मैं नारा लगाऊंगा अली मौला। इनकी मोहब्बत की खातिर मौला सलामत रखें ऐसे बुजुर्गों को। जब भी कोई बुजुर्ग मेरी मजलिस में नारा लगाता है ना, मुझे जनाब हबीब इब्ने मुज़ाहिर याद आ जाता है। अज़ान के नामी ये जुमले मेरे याद रखिएगा, इबादतों की रूह का नाम विलायत। रूह निकाल लीजिए, शय मुर्दा हो जाएगी। मेरे जुमले पे गौर कीजिएगा, जिस मोहब्बत से सुन रहे हैं आप तमाम हजरात, यहां तक रिवायात में मिलता है आखिरी जमाने में मस्जिदें भरी होंगी, घर घर में कुरान होगा, कारी बहुत होंगे, तवज्जो, रोजा रखने वाले होंगे, हाजी बहुत होंगे, तवज्जो, सारे मजमे की तवज्जो, का इबादतें बहुत हो रही होंगी, हाजी भी होंगे, नमाजी भी होंगे, सारी इबादतें होंगी, आबिद होंगे, लेकिन इबादतों की रूह नहीं होगी। और इमाम जमाना जब जहूर फरमाएंगे तो इबादतों में रूह फूंक देंगे। तो क्या फूंकेंगे? वो रूह क्या है? विलायत। मेरे जुमलों पे गौर करते रहिए अज़ीज़ाने गिरामी, हमारा विलायत के बगैर गुजारा नहीं है। हदीस सुन लीजिए, मैं इतनी ज्यादा पेश कर रहा हूँ, उसूल काफी की रिवायत है। बड़े बड़े जय्यद हस्तियां यहाँ मौजूद है, कालिम दीन आपके इस कराची में खिदमत अंजाम देते रहे। उसूल काफी में ये रिवायत एक मरतबा नहीं, मुतअद्दिद मरतबा, पांचवें इमाम, छठे इमाम अलैहिस्सलाम दोनों से वारिद हुई है, इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से भी, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से भी। मा नूदिया फिल इस्लाम कमा नूदिया लिल विलाया। इस्लाम में किसी चीज के लिए इतना नहीं बुलाया गया जितना विलायत के लिए। और जितने मुनकर विलायत के इस्लाम में हैं, किसी और चीज के नहीं। अज़ान गिरामी, जनाब सैयदुल शहदा का ये जुमला कहना, नसबहु यौम गदीर खुम, मेरे जद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बाबा अली मुर्तज़ा को नस्ब किया। अब आए जरा, बहुत से लोग कहते नहीं, पहले तो कहते थे लोग गदीर हुई नहीं, आज अब हमने जब किताबों से दिखाना शुरू किया कि वाकई गदीर हुआ है, लेकिन मन कुन तो मौला नहीं कहा था। जब वो दिखा दिया कि 125 सहाबा रावी हैं और इससे ज़्यादा मुतवातिर हदीस कोई नहीं जितनी गदीर, 125 सहाबा ने रिवायत की है हदीस गदीर, मन कुन तो मौला,
अब वो बहस ये करने लगे हैं कि गदीर में पैगंबर ने इज्तिमा भी किया सवा लाख सहाबा का, तवज्जो, सारे जमा भी हुए थे, मन कुन तो मौला भी कहा था, लेकिन मौला औला भी तसर्रुफ के माना में नहीं है, यानी इख्तियार कुल रखने के माना में नहीं है, विलायत के माना में नहीं है, दोस्ती के माना में है। अजीजाने गिरामी, मैंने जुमला किसी और जगह भी पेश किया था कल, आज भी सुन लीजिए, पैगंबर ने फौरन नहीं कहा मन कुन तो मौला फहादा अली, तवज्जो, आपने सारे सहाबा से सवाल किया, अलस्तो औलबकुम मिन अनफुसकुम, क्या मैं तुम्हारे नफ्सों पे तुमसे ज्यादा इख्तियार नहीं रखता। कुरान की आयत है, अन्नबियो औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसहिम, नबी, अन्नबी, एक नबी को यानी रसूल खुदा को सारे मोमिनों के नफ्सों पे उनसे ज्यादा इख्तियार है। तवज्जो, मेरा तुम्हारे नफ्सों पे तुमसे ज्यादा हक नहीं है। सारे सहाबा ने कहा कालू बला, बेशक या रसूल खुदा, सवाल की जरूरत ही नहीं है, आपको हमारे नफ्सों पे हमसे ज्यादा इख्तियार। अभी भी सारा मजमा नहीं, जो जवान पहुंच रहे हैं, दो सहाबा आपस में लड़े और कत्ल कर दें तो दोनों बेमौत मारे गए, पैगंबर के कहने पे मारे जाएं तो शहीद। पैगंबर फरमा रहे हैं मेरा ज्यादा इख्तियार है। चले मैं खोल रहा हूं, मैं खत्म करने वाला था, मैं नहीं खत्म करूंगा। अज़ान गिरामी, आए जरा मैं चंद मिसालें दे दूं। एक सहाबी रसूल खुदा की खिदमत में आया, या रसूल अल्लाह, फला सहाबी से मैंने ये मकान खरीदा। वो भी सहाबी है जिनसे मकान खरीदा, सहाबी, या रसूल, मैंने मकान खरीदा लेकिन फिर भी वो मेरे मकान में बगैर इजाजत के आ जाते हैं। आपने फरमाया बुलाओ। आपने अपना मकान इन्हें बेच दिया? हाँ या रसूल, मैंने मकान बेच दिया। इन्होंने पैसे पूरे दे दिए? हाँ या रसूल, पैसे भी पूरे दे दिए। तो फिर बगैर इजाजत के इनके घर में क्यों जाते हैं? कहा या रसूल, जब मैं मकान बेच रहा था ना, तो एक दरख्त है इनके घर में, मैंने नीयत की थी वो दरख्त मैं इन्हें नहीं बेच रहा। अब मकान तो इनका है लेकिन दरख्त मेरा, अब मैं अपने घर में जाऊंगा तो सही ना, यानी इनके घर में जाऊंगा अपने दरख्त को पानी देने के लिए, तो मैं बगैर इजाजत के चला जाता हूँ। तो आपने फरमाया कि वो दरख्त मुझे बेच दीजिए। जो लोग पहुंच गए उन्हें सलाम, मैं उस एक दरख्त के बदले जन्नत में आपको 10 दरख्त दे दूंगा। जो लोग पहुंच गए उन्हें सलाम, या रसूलल्लाह मुझे नहीं बेचना वो दरख्त। आपने फरमाया मैं जन्नत में 20 दरख्त या ज्यादा आपने बताए, उस एक दरख्त के बस जन्नत में दरख्त दे दूंगा। जन्नत में, जब पैगंबर फरमा रहे हैं ना जन्नत में दरख्त दे दूंगा, यानी जमानत दे रहे हैं, जाएगा तो मिलेंगे। तवज्जो, वो लोग जो शफाअत के मुनकिर हैं इन हदीसों का क्या करेंगे? आपने फरमाया मैं उससे ज्यादा दरख्त दे दूंगा जन्नत में। नहीं या रसूल अल्लाह, मुझे वो दरख्त नहीं बेचना। आपने फरमाया मैं 100 दरख्त दूंगा जन्नत में। कहा नहीं बेचता। कहा ठीक है, चले जाओ। आपने एक और सहाबी को आवाज दी, कहा वो दरख्त उखाड़ के इसे दे दो। कहा अपना दरख्त अपने साथ ले जाओ, आइंदा खबरदार उसके घर में बगैर इजाजत के गए। तवज्जो, वो दरख्त उखाड़ के अपने साथ ले जाओ। कहा उखाड़ के इसको दे दो। कहा सुनो, जब मैं कह रहा था ना जन्नत में दरख्त दूंगा तो फरिश्ते दरख्त लगाते जा रहे थे तेरे महल में, और जब मैंने, तूने इनकार कर दिया, फैसला कबूल नहीं, फरिश्तों ने सारे दरख्त उखाड़ दिए, वो भी नहीं मिलेंगे, ये भी ले जा। अभी मैंने मुकम्मल नहीं किया। मोहब्बत का ममनून के रात के आप 2 बजे इस मोहब्बत से सुन रहे हैं। ये हो गया मिल्कियत का फैसला। तवज्जो, मिल्कियत में विलायत रसूल खुदा को, यही विलायत है, अथॉरिटी। तवज्जो, जो पहुंच रहे हैं, यानी मिल्कियत थी उसकी, पैगंबर ने कहा मैं तुझ पे अथॉरिटी हूं। जो पहुंच रहा है, एक खातून आई, बच्ची आई, लड़की आई रसूल खुदा की बारगाह में, या रसूल अल्लाह मेरे वालिद मुझे शादी की इजाजत नहीं देते। तो बुलाओ इसके वालिद को, इस बच्ची को क्यों इजाजत नहीं देते? मुसलमान हो गया था, कलमा पढ़ लिया था, लेकिन वही पुरानी मेंटेलिटी, शादी नहीं होने दूंगा। क्यों नहीं होने दूंगा? मेरी बेटी है, आप ही ने तो कहा है बाप वली अक़्द है, जब तक बाप इजाजत ना दे लड़की शादी नहीं कर सकती। पैगंबर सलाम ने कहा मैं तुझे कह रहा हूँ कि इसको इजाजत दे दे, ये मुसलमान बच्ची है, पाक दामन है, मैं कह रहा हूँ इजाजत देकर नहीं देता इजाजत। पैगंबर सलाम ने कहा बेटी तेरा निकाह मैं पढ़ूंगा। कहा या रसूल अल्लाह, आपने तो फरमाया था बाप वली है। कहा मैं तेरे वली का भी वली हूं।
हैदरी भाई चलते रहिएगा कुछ देर और। तलाक के भी ऐसे ही मामला थे, या रसूल अल्लाह मेरा शोहर ना मुझे बसा रहा है ना तलाक दे रहा है। बुलाया, इसे बसाओ, नफका दो, अखराजात दो, कफालत के सारे का। नहीं या रसूल अल्लाह नहीं बसाऊंगा। का फिर तलाक दे दो। का तलाक भी नहीं दूंगा। पहुंच रहे हैं हजरात, मैं पाकिस्तान के हालात नहीं पढ़ रहा हूं, मैं तारीख बयान कर रहा हूं। एक मरतबा जनाब सरवर कायनात ने फरमाया, क्या इसे या बसा, ये मुसलमान खातून है मोमिना, इसे बसा, इसके हुकूक अदा कर, या फिर इसे तलाक दे। कर ना बसाऊंगा ना इसको तलाक दूंगा। पैगंबर इस्लाम ने एक मर्तबा उस खातून से कहा, बेटी मैंने तुझे तलाक दे दी। कहा, या रसूल अल्लाह आपने कहा तलाक का हक तो शोहर के पास है। कहा, जिसे मैंने इख्तियार दिया मैं उस पर भी इख्तियार रखता हूं। इसे कहते हैं विलायत। हम निकाह पढ़ने जाते हैं, जो लोग पहुंच रहे हैं, मैं इतनी मिसालें दे रहा हूं क्योंकि आप लोग पहले नहीं बोले थे। आइए जरा निकाह पढ़ने जाते हैं, ऐसा होता है आपने कभी देखा? मौलाना आते हैं तो कहते कहते हैं भाई दूल्हा दुल्हन कौन है, इनसे इजाजत ले लीजिए। फौरन हम इजाजत लेते हैं, ये रिश्ता कबूल है? हाँ कबूल है। दुल्हन कौन है, बच्ची कौन है? ये बेटी। बेटी मैं आपका आपकी वकालत में अक्द पढ़ दूं। किस में? मैं आपकी वकालत के अंदर आपका अक्द पढ़ दूं। राजी हैं? हाँ मौलाना साहब मैं राजी हूं। फौरन बुलाते हैं, भाई वालिद कौन है? वली अक्द, बुलाओ जरा उसे। तवज्जो, तो बाप से इजाजत लेना पड़ेगी। क्यों? क्योंकि ये बच्ची है, लड़की का बाप वली अक्द है। हम हैं, वकालत रखते हैं। वली नहीं बदला जा सकता, वकील बदला जा सकता नहीं है। मदमा जब शिया कलमा पढ़ते हैं तो ये नहीं कहते अलीयुन वकीलुल्ला, हम कहते हैं अलीयुन वलीयुल्ला। दोनों हाथों को बुलंद करते हुए अपनी माओ की तारत का सबूत देते हुए नारे तवज्जो फरमा रहे हैं जाने के रहा। इन तमाम चीजों में रसूल इस्लाम को फौकियत है, विलायत हासिल है। तवज्जो, जो मेरे भाई पहुंच गए उन सबको सलाम। तो पैगंबर को हमारी मिल्कियत में भी हम पे विलायत, तवज्जो, अक्द में उन्हें विलायत, तलाक में उन्हें विलायत। विलायत यानी जो भी अल्लाह ने हुक्म रखा उससे इख्तियार उनका बाला तर। जिहाद में भी उन्हें विलायत। अगर पैगंबर हुक्म दे जाओ लड़ो और मारे गए तो शहीद, अपनी मर्जी से लड़े तो मकतूल। तवज्जो, फर्क है। पैगंबर को पूरा इख्तियार। पैगंबर ने 1,25,000 सहाबा के मजमे में सवाल किया, अलस्तो औला बिकुम मिन अनफुसकुम, ए मेरे सहाबा क्या मैं आपके नफ्सों पे आपसे ज्यादा इख्तियार नहीं रखता? कालू बला, सारे सहाबा ने एक जबान होके कहा सवाल की जरूरत ही नहीं है, बेशक आपको पूरा इख्तियार है। जब पैगंबर ने सबसे इकरार ले लिया कि मुझे पूरा इख्तियार है, तब आप मिंबरे गदीर पे खड़े हुए और एक मर्तबा का इन्नल्लाह मौलाया, अल्लाह मेरा मौला है, यार नहीं। अल्लाह मेरा मौला, वाना मौलल मोमिनीन, और मैं मोमिनों का मौला हूँ, मोमिनों का यार नहीं हूँ। तवज्जो, अल्लाह मेरा मौला है, मैं मोमिनों का मौला हूँ। अब आपने कहा या अली करीब आइए, हाथों पे उठा के कहा फमन कुंतो मौला हो फहादा हादा अलीयुन मौला, जिस जिसका मैं मौला हूँ उस उसके अली मौला है। जाने के नामी सारे सहाबा, सबसे करीब जो दो सहाबा बैठे थे उन्होंने सबसे पहले कहा बखिन बखिन लखा यबना अबी तालिब, ए अली के, ए अबू तालिब के बेटे, आज आप हमारे मौला हो गए। असबहता मौलाया व मौला कुल मुमिनिन व मुमिना, मौला हुसैन इकरार ले रहे हैं, याद नहीं है मेरे जद रसूल खुदा ने गदीर में ऐलान किया था। मैं एक रोक के जुमला कह रहा हूँ नौजवानों के लिए, इसी पर तमाम कर दूंगा। जब आयत आए थे ना या अय्युहर रसूल बल्लिग,
ऐ मेरे हबीब पहुंचा दीजिए, मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, जो आपके रब से आप पे नाजिल हुआ है। वा इन लम तफअल फमा बल्लगता रिसालत, अगर आपने ये काम रिसालत ना किया तो आपने कोई काम नहीं किया। यहाँ अल्लाह पैगंबर को डांट नहीं रहा, तवज्जो, ये तंजिया जुमला नहीं है, तवज्जो। अल्लाह ये नहीं कह रहा मेरे हबीब अगर आपने अली की विलायत को ना पहुंचाया तो आपने कोई काम नहीं किया। अल्लाह ये फरमा रहा है मेरे हबीब ये जो 125,000 अंबिया की जहमतें हैं सब जाया हो जाएंगी अगर दीन अली के हाथों में ना दिया। हैदरी, तवज्जो फरमा रहे हैं जिदाने के नाम। लेकिन ये वो जुमला नहीं जो मैं कहना चाहता था। सैयद शहदा मैदान मिना में इकरार ले रहे हैं। मैदान मिना के लिए कहा जाता है कि इबादतों का महवर है, वहां आपने जाना है, कंकरियां मारनी है, जमरात को, तीन शैतानों को कंकरियां मिना में ही मारी जाती हैं। बहुत ज्यादा रिवायात में है कि मिना की सरजमीन गवाही देती है, इसलिए मजलिस करो, वहां जाओ, एक दूसरे के लिए गवाही दो, ये मोमिन है, ये मोमिन है, उसकी सरजमीन भी गवाह, पता नहीं लोग पहुंच रहे हैं नहीं, बड़ा मुकद्दस। उस जगह पे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम अपने बाबा की विलायत को मनवा रहे हैं। ऐ मिना में आने वालों, खयानत ना करना, मेरे नाना ने कितनी जहमतें की दीन पहुंचाने में, इतनी जल्दी तुमने भुला दिया। हजाने गिरामी, आज पूरी दुनिया में शबे हफ्तम अजीब व गरीब कैफियत है। 7 मुहर्रम की शब है, सुबह 7 मुहर्रम है, कैफियत ही अजीब व गरीब है। 6 मुहर्रम को अजीब अंदाज से लोग जनाब अली असगर के झूले को बरामद करते हैं। मैं सानी के एक नुमाइंदे ने एक जगह पे ये पढ़ा, उनसे नकल कर रहा हूँ। मेंबर से उन्होंने जुमला कहा कि जब इमाम ज़माना का ज़हूर होगा, तो रिवायत में है कि मक्के से ज़हूर होगा और मौला मक्के से ज़हूर फरमा के पहले सबसे मदीने जाएंगे और मदीने से पहले करबला आएंगे। मौला का ज़हूर आशूरा पे होगा और आशूर से जब मौला करबला पहुंचेंगे तो उलमा कहते हैं कि 40 के अय्याम होंगे, जम गफीर होगा। जैसे आज मिलियंस के हिसाब से 1.5-2 करोड़ अफराद मुतवक्के हैं 40 पे। अज़ान-ए-गिरामी, बहुत इज्तिमा होगा, बहुत बड़ा इज्तिमा होगा कि जो 40 जा रहा होगा, तो एक मरतबा इमाम ज़माना भी रुख करेंगे करबला का। और जब करबला तशरीफ़ लाएंगे
तो मजमा खुद ब खुद बारहवें इमाम के लिए रास्ता बनाएगा। जैसे है ना, चौथे इमाम जब हज में आते थे खुद ब खुद रास्ता बनता था। हिशाम इब्न अब्दुल मलिक खलीफा था, उसने कहा मेरे साथ इतने गार्ड्स हैं, इतना लोग, इतने लोग मेरे लिए रास्ता नहीं बना रहे, ये कौन है जिसके लिए सब रास्ता बना रहे हैं? कहा ये वो है जिसके लिए हरम भी गवाही देता है, ये हुज्जत खुदा है। मैं तमहीद मान रहा हूँ सख्त जुमले के लिए, मुझे माफ़ कर दीजिएगा अगर बर्दाश्त ना कर सके। मैं जानता हूँ लोग बहुत देर से खड़े हैं, बहुत से लोग खड़े, बैठने की जगह नहीं है। तो अब अजीब गरीब एक रिवायत है, सुन लीजिए, जब बारहवें इमाम अलैहिस्सलाम आएंगे ना तो खुद ब खुद मजमा मौला के लिए रास्ता बनाना शुरू करेगा। मौला हरम आएंगे, हरम के दरवाजे मौला के लिए खुलने लगेंगे। एक मरतबा ज़रीह मुकद्दस का दरवाज़ा बारहवें इमाम के लिए खुलेगा, इमाम ज़री के अंदर जाएंगे रोते हुए। एक मरतबा जब ज़री में जाएंगे तो दोनों हाथ ज़रीह मुकद्दस के अंदर जो कब्र है उसमें डालेंगे, और कब्र में मौला हुसैन की कब्र में हाथ डाल के एक छोटा सा लाशा उठाएंगे, और एक लाशा उठा के उसे सीने से लगाएंगे, और फिर सारे अजादारों और जायरीन से वो लाशा दिखा के सवाल करेंगे, बताओ इस बच्चे का क्या जुर्म था, ये लाशा किसका है? ये हजरत अली असगर अलैहिस्सलाम का। मैंने तो अभी पहला जुमला मसाइब का पढ़ा, आपकी आंखों में आंसू गए, कोई बुखल ना करके रोए, आज मौला हुसैन को जनाब अली असगर का पुरसा देना, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, कोई रोने में बुखल ना करे। आज जनाब रबाब की खिदमत में कहना है, बीबी आपकी उजड़ी गोद का पुरसा देने आए हैं। जब चहलों पे जनाब रबाब आई थी ना करबला वापस मौला सज्जाद और जनाब बीबियों के साथ, तो मौला सज्जाद ने जनाब जैनब से फरमाया, फूफी अम्मा 3 दिन हो गए, सब बीबियों से कहे हैं हम 3 दिन बाद वापस मदीने जा रहे हैं। तो जनाब जैनब कुबरा ने फरमाया, बेटा सज्जाद सब बीबियां तैयार हैं, आपकी माँ रबाब तैयार नहीं है। मौला सज्जाद उठे, जानते थे मेरी माँ की कैफियत क्या है, आए और आने के बाद कहने लगे, फरमाने लगे, मादरे गिरामी क्या बात है, आप क्यों तैयार नहीं हैं, हम मदीने जा रहे हैं। तो जनाबे रबाब ने रोक के फरमाया, सज्जाद जब कोई बेवा खातून वापस जाती है अपने शौहर की निशानियां लेके जाती है, मेरा अली असगर करबला में, मेरी गोदों की पाली शाम में। अजरकुम अल्लाह, सज्जाद में मदीने जाऊं तो कैसे जाऊं? मौला सज्जाद ने सवाल किया, मादर गिरामी आप करबला में रह के क्या कीजिएगा? आप जानते हैं ना अभी हरम नहीं बना था, अभी जरी नहीं लगी थी, अभी जरी नस्ब नहीं हुई थी। मौला सज्जाद ने सवाल किया, मादरे गिरामी आप करबला में क्या कीजिएगा? बीबी ने फरमाया, सज्जाद मैं कब्रों पे पानी डाला करूंगी। सज्जाद मैं कब्रों की सफाई किया करूंगी। ए सैयद सज्जाद जब जायरीन आएंगे मैं बताऊंगी असगर को तीर कैसे लगा, अकबर के बरछी कैसे लगी। सज्जाद मैं अपने मौला की शहादत बयान करूंगी। अजरकुम अल्लाह, मौला सज्जाद के आंसू बहने लगे, मादरे गिरामी मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करती, मैं आपको यहाँ तन्हा छोड़ जाऊं, बस भाई आइए जरा। अब मौला हुसैन रोजे आशूर जब सबकी शहादतें हो चुकी तो एक मरतबा बुलंद आवाज से फरमा रहे, हल मिन नासिरिन यंसुरुना। भाई रोने में बुखल ना कीजिएगा, सारा मजमा मेरे साथ रहे। जिस अंदाज से आप रात के इस 2 बजे गिरिया कर रहे हैं जनाब सैयदा कबूल फरमाएं, आपके इन आंसुओं को जनाब सैयदा के रुमाल में जगह नसीब हो। आए भाई मेरे साथ चलिएगा। एक मरतबा मौला हुसैन ने फरमाया, हल मिन नासिरिन यंसुरुना। मौला ने यह जुमला बार बार दोहराया, हर दफा एक नया असर हुआ। बस भाई एक मरतबा मौला ने फरमाया, हल मिन ज़ाबिन यदुब्बुन हरम रसूलिल्लाह, है कोई नबी जादियों के पर्दे को बचाने वाला? बस ये जुमला कहना था, एक मरतबा खैमों से गिरिए की आवाज बुलंद हुई, हाय हुसैन। मौला से रहा नहीं गया, फौरन खैमे में वापस आए, अपने सुलझना पे सवार, जैनब अभी हुसैन जिंदा है, मेरी बहन ये बीबियां इतनी बुलंद आवाज से क्यों गिरिया कर रही हैं? एक मरतबा जनाब जैनब ने रो के फरमाया, भैया अभी जब आपने फरमाया है कोई नबी जादियों के
पर्दे को बचाने वाला अली असगर ने अपने को गहवारे से अजरको मल्ला भाई, अगर किसी घर में छोटा बच्चा हो ना, आज जब घर जाएं प्यार करने से पहले जरा करबला का रुख कीजिएगा और एक मर्तबा शिशमाहे को सलाम कीजिएगा। हमारे बच्चों को तो पानी नसीब है। अजरको मल्ला मैं मुकम्मल कर रहा हूं, मैं 5 से 10 मिनट की ज्यादा से ज्यादा जहमत दूंगा। अजाने के नामी एक मर्तबा मौला खेमे में तशरीफ लाए और एक सफेद कपड़ा खेमे में बिछाया और फरमाया, रबाब जरा अली असगर को मुझे दे दीजिए। बाज़ उलमा ने एक जुमला नकल किया है, रबाब आप दूसरे खेमे में तशरीफ ले जाइए। मौला जानते हैं माँ से बेटे का तड़पना, एक बच्चे का प्यास से बिलकना बर्दाश्त नहीं होगा। मौला ने एक मरतबा सफेद कपड़े पे रखा और उस कपड़े को बंद किया, अपनी अबा में छुपा के जनाबे अली असगर को मैदान में लाए। सारे अश्किया बार बार एक दूसरे से एक ही जुमला कह रहे थे, लगता है अब हुसैन कुरान लाए हैं, कुरान का वास्ता देंगे, मुझे पानी पिला दो तुम्हें कुरान का वास्ता। बस भी एक मरतबा सब देख रहे हैं हुसैन क्या ला रहे हैं। मौला ने एक मरतबा अबा का दामन हटाया, हाथों पे एक बच्चे को उठाया, जनाबे अली असगर ने अपनी जबान को लबों पे फेरा। जैसे ही अश्किया ने देखा सबकी आंखों में आंसू आने लगे। मौला ने फरमाया, अगर तुम्हारे नजदीक कोई मुजरिम है तो मैं हूं, मैं यजीद की बैत नहीं कर रहा, बच्चे का क्या कसूर है, तुम्हारा मुजरिम मैं बैत नहीं करूंगा, बच्चे को पानी पिला दो, अगर तुम समझते हो मैं बच्चे के बहाने से पानी पी लूंगा, खुद पानी पिला दो। जब देखा ना उमर साद ने कि इस वक्त बगावत हो सकती है, सारी फौज रो रही है, उसने आवाज दी, या हुरमला इक्ता कलाम अल हुसैन, हुरमला हुसैन के कलाम को बंद कर दे, हुसैन की तकरीर को बंद कर दे। हुरमला ने तीर लिया कमान में रखा, जब चलाना चाहता था तीर गिर गया, दूसरी मर्तबा तीर उठाया, जब उसने तीसरी मर्तबा तीर उठाया उमर साद ने कहा, ओह हुरमला अगर मुझसे कोई पूछता लश्करे यजीद में सबसे पत्थर दिल कौन है, मैं तेरा नाम लेता, तुझसे एक बच्चा नहीं मारा जा रहा। हुरमला ने कहा, ओ उमर साद बच्चा तो मैं अभी मार दूं, जब भी मैं तीर कमान में रखता हूं कोई बुरका पोश बीबी अपने बुरके का दामन फैला के कहती है, ओ हुरमला तू भी औलाद वाला है। अजरकुम अल्लाह, वो लोग जो कहते हैं ना सड़क पे गिरिए की आवाज नहीं आती, जरा आके देखो हुसैन के अली असगर का गम कैसे मनाया जा रहा। वाह हुसैना, हाय हुसैन, सुन्नत नबवी है अपने बच्चों को खुद ना दफनाओ। जब पैगंबर के किसी सहाबी का जवान बेटा मर गया, पैगंबर ने कहा इन्हें दफनाने ना देना, इसकी माँ से कहो वो जनाजे में ना। या रसूल अल्लाह क्यों? कहा माँ बाप भुला नहीं पाएंगे, मेरा बच्चा कब्र में चला गया, और अगर कोई माँ दरे खैमा पे देख रही हो और तीर चल रहा हो। अजरकुम अल्लाह भाई मैं तमाम कर रहा हूं, 2 से 4 मिनट की जहमत दूंगा। एक मर्तबा हुरमला ने तीर चलाया, रिवायत के अल्फाज है लहू सलासो शुअब, तीर तीन मुंह वाला था, जिसके लहू सलासो शुअब तीन मुंह से शोभा तीर। जैसे ही उसने चलाया तीर बड़ा था, बच्चे का गला छोटा था, जैसे ही तीर लगा ज़ोबहा मिनल ओज़ोन इलल ओज़ोन, रिवायत के अल्फाज है बच्चा कान से लेके कान तक पूरा गला ज़िबा हो गया। अजरकुम अल्लाह भाई अब आप बर्दाश्त नहीं करें, मैं नहीं पढ़ता शहादत, ना मुझ में पढ़ने की ताकत, ना आप में गिरिए की ताकत। हाय हुसैन आपकी अजमतों को सलाम, मौला आप अपने बेटों के लाशें खुद उठा रहे थे, कभी अली अकबर का लाशा हाथों में, कभी शिशमाहे अली। अजरकुम अल्लाह मैंने तमाम कर दिया,
बस भाई आखिरी जुमले सुन लीजिए, मौला एक मर्तबा लाश हाथों पे लेके चले, सात कदम आगे लिए सात कदम पीछे, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिदन बिकदाएही व तस्लीमन लिअम्रे। मैं बहुत सोचा करता था, मौला आपने जनाबे अब्बास के बाजू उठा लिए, जनाबे अली अकबर का लाशा, जनाबे कासिम, मौला ये शिश माहे का लाशा उठा के आपने सात कदम आगे क्यों लिए, सात कदम पीछे क्यों लिए। मेरा दिल कहता है दरे खैमा पे एक माँ खड़ी थी, मौला कह रहे थे मैं रबाब को क्या बताऊं। एक मर्तबा एक छोटी सी बच्ची ने कहा बाबा मुझे बताइए क्या मेरे भाई को आपने पानी पिला दिया। मौला ने फरमाया ऐसा पानी पिलाया अब कभी असगर पानी नहीं मांगेगा। नहीं पढ़ता अला लअनतुल्लाह अलल कौम الظالم وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون। हाथों का बुलंद कीजिएगा। मैंने मसाहब छोड़ दिए, मुझे बताया गया एक बच्ची वेंटिलेटर पे है, सैयदा मुंतहा जहरा। भाई मुझे बताया गया कि यहाँ बहुत लोग सब अपने खानवादों के साथ आए हैं, अगर आप में से किसी को पता चले कि आपके साथ एक छोटी बच्ची आई थी वो बेहोश हो गई तो आप क्या सवाल करेंगे? यही पूछेंगे ना, पानी पिला दिया या नहीं? कोई ऐसा तो नहीं जो पूछे तमाचा मारा किसने था? हाय मजलूम हुसैन, कभी बच्चों को भी बड़े तीरों से मारा जाता है। आए जरा हाथ जोड़ के चंद जुमले पेश कर रहा हूं दुआ के लिए। मेरे बाज भाई मेरे बच्चे बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, हाथों को बुलंद कीजिएगा। इस वक्त दुआ कबूल होगी, रात का ये सहरी का पहर है, कोई दुआ रद्द नहीं होती। बारहवें इमाम के जहूर की दुआ मांगे, परवरदिगारा साहिबुज़्ज़मान के जहूर में ताजील फरमा। आए मैं एक वास्ता देने वाला हूँ। जब शहदा के सर वापस आ रहे थे ना शाम में, रिहाई मिली बीबियों को, मौला सज्जाद ने कहा यजीद शहदा के सर वापस कर दे। जानते हैं जब सर आने लगे, पहला पहला जो सर आया ना बड़ा नन्ना सा सर था, जनाब रबाब ने सर को देखा, पहला सवाल किया अली असगर मिसलों का तुनहर, ए अली असगर ऊंटों को नहर किया जाता है, ये आपको किसने नहर कर दिया? न जाने कैसा तीर मारा था। अजरकुमल अल्लाह। भाई मैं सवाल करूं आपसे, आप जो ज्यादा रो रहे हैं, आप सब लोगों ने मसाहिब सिर्फ सुने हैं ना, देखा तो कुछ नहीं है, अब सोचें जनाबे रबाब की कैफियत जिन्होंने बेटे का लाशा। अजरकुमल अल्लाह। आए भाई हाथों को बुलंद कीजिएगा, परवरदिगारा ये अजादारी अपनी बारगाह में कबूल फरमा, दुश्मनान अहले बैत को नीस्त व नाबूद फरमा। परवरदिगारा इस वक्त फ़िलिस्तीन में बहुत हालात ख़राब हैं, गज़ा में, शाम में, लुबनान में, इराक़ ईरान में, अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान में बहुत हालात ख़राब। परवरदिगारा जहाँ पे सुनने में आ रहा है हर आदमी महंगाई का, हिंदुस्तान में मुसलमानों के बहुत हालात ख़राब हैं, वहाँ के मुसलमानों के सो कोई पुरसान हाल नहीं। मुझे बताया गया कई बस्तियाँ लोगों ने खाली कर दी हैं कि वहाँ पर मुसलमानों को जिस तरह मारा जा रहा है। परवरदिगारा कश्मीर में, यमन में, अफ्रीका के ममालिक में हालात ख़राब है। परवरदिगारा सब पे रहम फरमा, परवरदिगारा हमारे मरीजों को शिफाए कामला अजला इनायत फरमा। परवरदिगारा उस बीमार का वास्ता जिनका बिस्तर लूट लिया गया था, कभी बीमारों के बिस्तर नहीं लूटे जाते। परवरदिगारा वास्ता जख्मी कानों का, वास्ता जख्मी कदमों का। परवरदिगारा हमारे तमाम असीरों को रिहाई की खबर इनायत फरमा, बे औलादों को औलाद इनायत फरमा। बहुत से लोगों ने इल्तमास दुआ किया औलाद के लिए, हाथों को बुलंद कीजिएगा, खुले आसमान के नीचे दुआ कबूल होती है। परवरदिगारा अगर कोई औलाद की तमन्ना लाया है उसे औलाद इनायत फरमा। परवरदिगारा अगर कोई औलाद वाला औलाद की तरफ से परेशान है उसकी परेशानी दूर फरमा।
परवरदिगारा किसी को बगैर दुआ की कबूलियत के लिए वापस ना लौटा, सबकी दुआएं मुस्तजा फरमा, हमें ज़िंदगी में बार बार करबला की ज़ियारत नसीब फरमा, आखिरत में मौला हुसैन की शफाअत नसीब फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिहक्के मुहम्मदिन वालहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन।